तो यहाँ पर अपनी डेयरी में कुछ इस तरीके का पाइप लगाने की बारी आ चुकी है। तो यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके का कॉलम है और इसके अंदर इस तरीके के पाइप को ऐसे खड़ा कर देंगे और फिर यहाँ पर जो है सीमेंट का माल बना के इसके अंदर डाल देंगे कुछ इस तरीके के, और फिर इसको जो है अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि जो है नीचे बैठ जाए। और यहाँ पर अपन जो है कुछ इस तरीके का लट्टू लगा रहे हैं ताकि अपन को पता चले एकदम पाइप सीधा है और अपना रेत गिट्टी सीमेंट भी साथ ही साथ आ रहा है ताकि अपना काम जो है बंद ना हो। और यहाँ पर फिर अपनी जोरदार मेहनत के बाद अपने पाइप जो है सारे यहाँ पर कुछ इस तरीके खड़े हो गए और ये जो कमाल के लग रहे हैं। यहाँ पर कुछ इस तरीके की सेंटिंग बांध दी है ताकि इसके अंदर इस तरीके सीमेंट का ये बना सके। और अब इसके ऊपर जो है दीवार उठ जाएगी। अगर आप लोगों को इस वीडियो में मजा आए तो इसको एक लाइक कर देना, चालू कर देना सब्सक्राइब, और आगे क्या होगा आपको अगली वीडियो में बताते हैं।